बिहार में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान। 6 नवंबर और 11 नवंबर को 2 चरणों में वोटिंग। 14 नवंबर को आएंगे नतीजे। बिहार में चुनावी शंखनाद के बाद बोले गृह मंत्री अमित शाह, विकास की राजनीति को चुनेगी जनता। तेजस्वी ने कहा, परिवर्तन का बिगुल बज चुका है। सिंगर मैथिली ठाकुर लड़ सकती हैं चुनाव। सूत्रों के मुताबिक बीजेपी के टिकट पर दरभंगा के अलीनगर सीट से शुरू करेंगे सियासी पारी। जानलेवा कफ सिरप से बैतूल में 2 बच्चों की मौत। छिंदवाड़ा में अब तक 14 बच्चों की मौत हुई। पहाड़ों पर बर्फबारी से सुहाना हुआ मौसम। पर्यटकों के चेहरे खिले। जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग, सोनमर्ग और गुरेज घाटी में भारी बर्फबारी। जहाँ भक्ति है हर शब्द में, कथाओं में छुपे हैं दिव्य रहस्य और ज्योतिष देता है जीवन को दिशा। धर्म से जुड़ी हर बातों को जानने के लिए हमारे चैनल स्तुति को सब्सक्राइब करें। चैनल पर जाने के लिए इस लिंक पर क्लिक करें।